गाइस पहले वीडियो देखो पूरी, मजा आएगा। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए। अरे ए भाई इतनी बड़ी सुई लेके जा रहा है कहाँ जा रहे हो डॉक्टर। इतने गुस्से में? साला इस खांसी वायरस के चक्कर में हमारा 6 करोड़ फूट गया। भाई ये तो खांसी से परेशान है, ये तो खांसी खत्म करके ही रहेगा। कि पूरे खानदान को खांसी नहीं आएगा। आज वीडियो में बने रहो। ओ भाई ये तो फिर कितना ही है। ओ भाई और रुक जा भाई। वापस करते, बड़ी महंगी सुई अमेरिका से मंगाया। सुई भी लेके भाग गया इसकी। ओ भाई इसकी सुई इसी को ही दे दी। लाइक सब्सक्राइब कर दो भाई।